بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق ہے اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا صدر مجلس حضرت مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی ناظم اجلاس حضرت مولانا سید احمد صاحب بستوی حفظ اللہ نائب امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی اور اسٹیج پہ تشریف فرما سبھی معزز و مکرم علماء کرام انتہائی قابل احترام سامعین خواتین ملت یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کائنات کا بنانے والا ہے اور اللہ تعالی ہی اس کائنات کو چلانے والا ہے وہ کائنات اسی کی مرضی کے مطابق چلے گی یہی مطلوب ہے یہی ہونا چاہیے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں انسان کو ایک طرح کا اختیار دیا ہے جس کے بارے میں اس نے وعدے فرمایا کہ ہدینہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا کہ ہم نے راستہ تو اس کو بتا دیا ہے اب وہ چاہے شکر گزار بن جائے یا ناشکرہ بن جائے اس بات کا اس کو اختیار دیا گیا ہے وہ دنیا میں خیر و شر اس نے اختیار کرنے کے سلسلے میں انسان کو دنیاوی اعتبار سے آزاد رکھا ہے اور شرعی اعتبار سے انسان کو پابند کیا ہے کہ وہ شریعت مانے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجی ہے اور دنیا میں کسی انسان کو قانون اور شریعت بنانے کا اختیار اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا یہ پورا حق اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے اور جتنے بھی رسول آئے وہ شارع نہیں تھے شریعت بنانے والے نہیں تھے بلکہ مبلغ تھے اللہ تعالیٰ کی شریعت کے سائے رسول نے یہ کہا کہ وما علینا الا البلاغ ہماری ذمہ داری پہنچا دینا ہے ہماری ذمہ داری قانون یا شریعت بنانا نہیں ہے ہر رسول نے اس بات کا اعلان کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو بھیجا ہے ایک دعوت لے کر ایک پیغام لے کر اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ خالص اللہ کی عبادت کرے اور خالص اللہ کا حکم مانے اسی لیے اس نے فرمایا کہ مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ کہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ کی بات لوگوں کو بتاتے ہیں اپنی طرف سے کوئی بات پیدا نہیں کرتے رسول جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتی نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی ارشاد فرمایا کہ مَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى کہ یہ نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے جو کچھ کہتے ہیں وہی کی بنیاد پہ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں بھیجا وہ دنیا میں بگاڑ و فساد
पूरी तरह आम हो चुका था, इंसान इंसान को खाए जा रहा था और ताकतवर कमजोर को जिस तरह बनता था सताया जाता था। दुनिया में फसाद हर तरफ मचा हुआ था, बिगाड़ अपनी इंतहा को पहुंच चुका था, दुनिया में अमन और खुशहाली रुखसत हो रही थी। कैसे आलम में नबी कायनात अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए और वो अमन और शांति का पैगाम लेकर आए, दुनिया के लिए रहमत बनकर आए। अल्लाह तआला ने उनकी शान में फरमाया कि यदउ अनहुम इसरहुम वल अगलाल लती कानत अलैहिम, कि लोगों ने जो अपने ऊपर भेड़ियाँ और जो तौक लगा रखे हैं और जो मुसीबतें पैदा कर रखी हैं, ये नबी उनको ख़त्म कर देते हैं। उनका खात्मा करने के लिए नबी इस दुनिया में तशरीफ लाए। और अल्लाह तआला ने भी फरमाया मा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आपको कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा है। और इस दुनिया में और आखिरत में सआदत और कामयाबी की जमानत उन लोगों को दी गई है कि जो इस नबी के साथ वाबिस्ता हो जाते हैं, जो नबी कायनात अलैहिस्सलाम की पैरवी और इत्तबा करते हैं। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने ये ऐलान फरमाया कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, कि अगर तुम इस बात के दावेदार हो कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो ऐ नबी आप इनको बता दीजिए कि तुम सब मेरी इत्तबा करो, मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे। और जब अल्लाह की मोहब्बत होगी तो सआदत और कामयाबी में कोई शुबा नहीं इंसान के। अल्लाह तआला हर तरह की शहादत और कामरानी दुनिया में भी अता फरमाएगा, आखरत में भी अता फरमाएगा। और नबी कायनात अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया कुल्लु उम्मती यदखुलून अलजन्नत इल्ला मन अबा, कि मेरी उम्मत का हर आदमी जन्नत में जाएगा सिवाय उसके जिसने इनकार किया। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी कौन इनकार करेगा, आपने फरमाया मन अतानी दखल अलजन्ना व मन असानी फकत अबा, कि जो मेरी इताअत करेगा वो जन्नत में जाएगा और जो आदमी मेरी इताअत नहीं करेगा नाफरमानी करेगा उसने इनकार किया। ये फैसला हो चुका है। और हजरात गिरामी, वो कौम जो दुनिया में इंतहाई पिछड़ी हुई, इंतहाई पसमादा, आपस में लड़ने झगड़ने वाली, फ़क्र व फाका का शिकार थी, उसने इस नबी का दामन थाम लिया और मजबूती के साथ थाम लिया। और अल्लाह चाहता है हर कौम से, अल्लाह तआला का मुतालबा है, बनी इसराइल से मुतालबा था कि खुदू मा अतैनाकुम बिकुव्वा, कि जो कुछ हमने तुमको दिया है कुव्वत के साथ इसको पकड़ लो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से भी अल्लाह ने यह मुतालबा किया कि जो शरीयत तुम्हें दी गई उसको मजबूती से पकड़ लो। हज़रत यहिया से फरमाया अल्लाह तआला ने या यहिया खुदुल किताब बिकुव्वा, कि ये यहिया किताब को बहुत मजबूती के साथ पकड़ लो। सबसे मुतालबा यह है कि मजबूती के साथ पकड़ो। इसी अल्लाह के नबी साहब क्या फरमाते थे कि तमस्सकु बिहा वअद्दु अलैया बिन नवाजिस, मेरी सुन्नत को और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को मजबूती के साथ पकड़ लेना और उस पर अपना दांत लगा देना, यानी खूब जमा लेना, जम जाना शरीयत पे, इस्लामिया पे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे, तो ये कामयाबी का रास्ता है। यही वजह थी कि सहाबे किराम रिज़वानल्लाह ताला अलैहिम अजमईन जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले मानने वाले थे, उन्होंने जब इस हकीकत को समझ लिया तो कभी भी उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी नहीं की और कदम कदम पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमा बरदारी के रास्ते पर चलते रहे। चंद दिन गुजरे थे कि वो दुनिया के हुक्मरान थे, दुनिया के कायद थे और सारी दुनिया की रहबरी और रहनुमाई करने वाले सहाबे किराम रिज़वानल्लाह ताला अलैहिम अजमईन थे। मैं आपके सामने मिसालों से सहाबे किराम रिज़वानल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की ज़िंदगी को वादे करना चाहता हूँ। ये कौम क्यों कामयाब हुई, बहुत सारी मिसालें हैं, एक दो मजलिस के लिए काफ़ी नहीं हो सकती, लेकिन चंद नमूने
आप देखिए कि सहाबे किराम की घरेलू जिंदगी में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की क्या हैसियत थी, और मर्द और ख्वातीन सारे के सारे अपनी कामयाबी और सआदत इसी में समझते थे कि वो नबी कायनात अलैहिस्सलाम की बातों को अपनी जिंदगी में दाखिल कर ले। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी हजरत ज़ैनब बयान फरमाती हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खता बना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों में खुसूसी खुतबा दिया, खुसूसी तकरीर फरमाई, और इस तकरीर के मौजू में ये बात दाखिल थी कि अल्लाह के नबी ने फरमाया या माशरन निसाए तसद्दकना, ए औरतों की जमात सदका करो, वलो मिन हुदीयकुन्ना, अगर तुम्हारे पास देने के लिए कुछ नहीं है तो अपना जेवर ही सदके में दो। कहती मैंने तकरीर सुनी तो मैं घर आई, और वहां आई तो एक फैसला करके आई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका करने की तरगीब दी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उभारा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजीम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की ताजीम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को मानने का जज्बा सहाबे किराम में बेपनाह था। कहती मैंने फैसला कर लिया और घर में आई, मैंने अपने शौहर हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से कहा कि मियाँ अंत खफीफ व ज़ातिल यद, कि तुम्हारा हाथ खाली रहता है और अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया है और आज तकरीर की है कि औरतों सदका करो, और मेरे पास कुछ जेवर है, अल्लाह के नबी ने फरमाया अपना जेवर ही सदका कर दो, तो मेरे पास कुछ जेवर है, मैं तुमको सदका करना चाहती हूँ, तो क्या यह सदका मेरे लिए जायज होगा कि मैं अपने शौहर को दे दूँ, इसके बारे में आप जाइए और अल्लाह के नबी से पूछ के आइए। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु गर्चे फकीर थे लेकिन दिल ने गवारा नहीं किया कि ये बात पूछने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जाएं, झिझक महसूस, कहा नहीं अगर तुम देना चाहती हो तो तुम ही पूछ के भी आओ, जाओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जाओ और पूछ के आओ। कहती मैं गई तो दरवाजे पे एक और औरत खड़ी थी, हाजतुहा हाजती, उसने भी वही फैसला किया था जो मैंने फैसला किया था, वो भी अपने शौहर को माल देना चाहती थी अपना, और यहां माने ये था कि हजरत ज़ैनब फरमाती हैं कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को एक रोब दिया था और दिलों पे उनका रोब बैठा हुआ था, तो सामने जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी। कहा कि इतने में बिलाल आ गए, तो हजरत बिलाल से हमने कहा कि अल्लाह के नबी से पूछो कि क्या कोई औरत अपने जेवर का या अपने माल का सदका अपने शौहर को और अपनी मातहती में अपनी जेरे किफालत यतीमों को दे सकती है या नहीं दे सकती है, लेकिन अल्लाह के नबी से मत बताना कि ये मसला पूछ कौन रहा है, बताना मत, जाओ पूछ के आ जाओ। हजरत बिलाल गए, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो औरतें दरवाजे पे खड़ी हैं मसला पूछने के लिए। अब देखिए कि सहाबा में कितना इश्तियाक अपने दीन को समझने और जानने का है, कोई कदम उठाने से पहले नबी कायनात अलैहिस्सलाम की रहनुमाई चाहिए, कुरान पाक की रहनुमाई चाहिए, औरतों में भी ये बात उनके दिलो दिमाग में बैठी हुई थी अपने दीन को सीखने के लिए, मालूमात हासिल करने के लिए नबी कायनात अलैहिस्सलाम की खिदमत मुबारक में हाजिर थी। हजरत बिलाल से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछ लिया ये कौन सी औरतें हैं बिलाल, अब पूछ लिया तो हजरत बिलाल तो छुपा नहीं सकते, कहा कि अल्लाह के नबी एक अंसार की औरत है और एक ज़ैनब है, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरीद फरमाई, कहा कि अय्युज़ ज़ैनब, ये कौन सी ज़ैनब है बिलाल, ज़ैनबें तो बहुत सारी हैं, कौन सी ज़ैनब है, कहा इमरा तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की बीवी ज़ैनब, सारा पुल खुल गया।
कहा कि जाओ उन दोनों से बता दो कि लहुमा अजरान अजरुल खराबती व अजरुल सदकती, कि उनको डबल सवाब मिलेगा, एक तो रिश्तेदारी निभाने का, ताल्लुकदारी निभाने का, और दूसरा सदके का। अब देखा कि ये ख्वातीन अपने दीन को समझने के लिए और नबी कायनात अलैहिस्सलाम के इरशादात को पूरा करने के लिए क्या जज्बा रखती है। सहाबा का ये मुआशरा था। एक दूसरी मिसाल, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे हजरत उरवा, वो बयान फरमाते हैं कि एक दिन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि तबारकल्लज़ी वसिआ समउहुल अस्वात, कि बाबरकत है वो जात कि जिसकी आवाज, जिसकी समात तमाम आवाजों का इहाता किए हुए, तमाम आवाजों को वसी है, कि अल्लाह ताला हर आवाज को सुनता है, बाबरकत है। कहा कि मैं तसव्वुर कर रही हूं, मैं सुन रही हूं, खौला आई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चुपके चुपके कोई बात करने लगी और बहस करने लगी। कोई बात मुझे सुनाई देती थी, कुछ नहीं सुनाई देती थी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अर्श से पैगाम भेज दिया, कल समी अल्लाह कौल अल्लती तुजा दिलू कफी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। अब हजरत खौला खुद बयान फरमाती हैं कि ये आयत मेरे बारे में नाजिल हुई, उसमें मामला ये था कि मेरे शौहर औस इब्न सामित बूढ़े हो गए, जब बूढ़े हो गए तो बदखुल्की पैदा हो गई उनके अंदर, चिड़चिड़े हो गए। एक दिन घर में लौट के आए और मैंने उनसे कुछ पूछ लिया कोई काम के बारे में, मैंने मुराजा कर लिया, बस आ गए गुस्से में, और गुस्से में उन्होंने कहा कि अंत अलैया का जहर उम्मी, तू मेरे ऊपर ऐसे हो गई जैसे मेरी माँ की पीठ, गोया अपने मुझको अपने ऊपर हराम कर लिया। कहते फिर गुस्से के मारे तनतनाते हुए निकले और चले गए अपनी कौम की नादी में, अपनी कौम की बैठक में जाके बैठ गए, और फिर उसके बाद वहां से जब वापस आए तो लगे मुझको पकड़ने और चाहते थे मुझसे ताल्लुक कायम करना। तो मैंने कहा कल्ला वल्लजी नफ्सु खुवैलता बियदी ला तखलसु इलैया हत्ता याकुम अल्लाह व रसूलहू फीना बिहुक्मी, खबरदार तुम मुझे टच नहीं कर सकते हो, छू भी नहीं सकते हो जब तक कि अल्लाह उसके रसूल हमारे तुम्हारे बारे में फैसला ना कर। सहाबा जानते थे एक छोटी बात हो या बड़ी बात हो अगर खटक गई तो उसका फैसला रसूलुल्लाह करेंगे, उसका फैसला कुरान करेगा। हत्ता याकुम अल्लाह व रसूलहू फीना बिहुक्मी, यहां तक कि अल्लाह उसके रसूल उसका हुक्म हमें बता दे। कहा कि लेकिन बड़े मियां बहुत अजीब व गरीब मूड में थे, मेरे ऊपर कूद पड़े और मैंने अपना दिफा किया, वो मुझ पर काबू पाना चाहते हैं, मैं अपना दिफा कर रही हूं, दिफा करते करते मैंने उनको पछाड़ दिया, वो अपने नीचे डाल दिया, क्योंकि बूढ़े आदमी थे और मैं थोड़ा ताकतवर थी तो उनको नीचे डाल दिया, और फिर भगी और बाहर गई। मैंने एक औरत से कपड़ा मांगा उधार, वो गरीबी का जमाना था, कपड़ा नहीं था, लोग बाद बाहर जाने के लिए उस औरत से मैंने कपड़ा लिया उधार, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गई और अल्लाह के नबी से मैंने कहा अल्लाह के नबी देखिए ये कैसे आदमी है, अकला शबाबी मेरी जवानी खा गया और नसर तो लहू बदली, मैंने अपना पेट उसके लिए कुशादा कर दिया, और जब मेरी औलाद का सिलसिला खत्म हो गया तो मेरे साथ उसने ये सुलूक किया कि मुझे अपनी माँ के पीठ जैसा बना लिया। अल्लाह के नबी समझा रहे, अरे खौला इब्न अम्मी की, वो तुम्हारे चचा का बेटा है, अरे कुछ तो रियायत करो। कहा नहीं अल्लाह के नबी बहुत बहस कर रही है। बहस करते करते कहा कि आप कोई बिल्कुल फैसल हुक्म बताइए उसके बारे में। कहते
बात करते करते अल्लाह के नबी पर वो कैफियत तारी हो गई जो आप पर वही के वक्त तारी होती थी। वही आ गई आपके पास, हजरत जिब्रील अल्लाह का पैगाम लेकर आ गए। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने उस औरत को जिंदा जावेद कर दिया कुरान पाक में, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله। अल्लाह ने सुन ली उस औरत की, बहुत सुनने वाला है, बड़ा मेहरबान है अपने बंदों पर। कहां भागते हो, किन किन चौखटों पे सर झुकाते हो, कहां अपनी जमीनों को खार करते हो और किससे किससे मांगने जाते हो। कभी उससे मांग के तो देखो, उसके सामने झुक के तो देखो, उससे गिड़गड़ाओ तो। एक सिर्फ नाजुक की बात अल्लाह ने अर्श से सुनी और पैगाम भेजा अपने नबी को कि अल्लाह ने सुन लिया। उस औरत की फरियाद को, उस औरत के मुजादले को जो आपसे बहस कर रही थी और अपने शौहर के बारे में अल्लाह से शिकायत कर रही थी, अपने शौहर के बारे में आपसे बहस कर रही थी, अल्लाह से शिकायत कर रही थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब वो कैफियत खत्म हुई तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि खौला, अल्लाह ने हुक्म नाजिल कर दिया तुम्हारे बारे में और तुम्हारे शौहर के बारे में, अब जाओ उससे कहो एक गुलाम आजाद कर दे। कहा अल्लाह के नबी, उसके पास कहाँ गुलाम है, वो गुलाम गुलाम आजाद करने की ताकत नहीं रखता है। कहा तब जाओ उससे कहो कि 2 महीने रोजा रखे। कहा अरे माँ भी मिन सियामिन, इतनी ताकत कहाँ बुढ़े आदमी के पास 2 महीना रोजा रखेगा। अब दिफा भी करने लगी। कहा कि तब उससे जाओ कहो कि 60 मिस्कीन को खाना खिलाए। कहा अरे अल्लाह के नबी, उसके घर में खाने को कहा जो खाना खिलाएगा, उसके बाद कहा मारे। तब अल्लाह के नबी ने फरमाया कुईनहु बिअरक़िन, तब मैं ऐसा करता हूँ कि उसकी मदद कर देता हूँ। मैं जो है एक अरक जो 15 साह का होता है, बाद लोगवियों के नज़दीक 30 साह का होता है, बहर के कहा कि मैं एक बड़ा टोकरा खजूर का जो 15 साह पर मुश्तमिल होता है वो मैं दे देता हूँ। तो कहा अच्छा, आप उसकी मदद कर रहे हैं एक अरक शाह से, तो मैं भी मदद करती हूँ, मैं दूसरा अरक उसको देती हूँ। कहा तूने बहुत अच्छा किया, तो बहुत बेहतर काम किया, आप जा और अपने शौहर के साथ भलाई कर, अच्छा काम कर, उसको जा दे दे ये खजूर, वो खिलाए और तुम दोनों रहो। साहब कराम रिज़वानल्लाह ताला मजमईन की जिंदगी इसी तरह थी। कहा छोटी बड़ी बात, और आप देखिए कि नबी ने जो एक बात कह दी वो उनकी जिंदगी में पत्थर की लकीर हो जाती। हजरत उबै इब्ने काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मरतबा एक आदमी को सुना, या ले फुलान, अरे लोगो दौड़ो, मैं तुम्हारे कबीले का हूं। आज कितने नारे मुसलमानों में, कितना जमाना गुजर गया कुरान पढ़ते और नबी कायनात अलैहिस्सलाम की सुन्नते। आज भी हमारे यहाँ खान अंसारी सैयद शेख खत्म नहीं हो पाया। अगर हम शेख हैं तो शेख का 7 खून माफ है, अगर हम खान हैं तो खान का हर जुर्म माफ है, अगर हम अंसारी हैं तो अंसारी होना ही दूसरे के लिए इस बात की सिफारिश है कि वो हर ओहदे का, हर मनसब का, हर चीज का हकदार है। अगर हम फला इलाके के हैं तो हमारा इलाके वाला हर चीज का हकदार है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि ये बदबूदार नारे, ये जाहिलियत के नारे, इनको खत्म करो, और बहुत सख्त वईद फरमाई कि मन तअज़्ज़ा बिइज़ा जाहिलियत फ़अइज़ूहु बिहनि अबीह। कहा कि जो आदमी जाहिलियत की पुकार पुकारे उससे कहो कि अपने बाप की शर्मगाह चूस। इतनी सख्त बात कही। सही हदीस है, हजरत उबै इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीस सुनी, जब उस आदमी ने नारा लगाया, कह रहे लोगों में फला कबीले का वो दौड़ो, मेरे ऊपर मुसीबत आ गई दूसरे कबीले की तरफ से, तो आपने क्या फरमाया, ओज़ुस एराबिक, अपने बाप की शर्मगाह काट। उसने कहा अबुल मुंजिर, आप ऐसी बात कर रहे हैं, आपकी जुबान को तो मैंने गंदा कभी नहीं पाया। कहा नबी ने फरमाया, नबी ने हुक्म दिया है कि अगर कोई जाहिलियत का नारा लगाए तो उसको यही बात कहो। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने भी इस हदीस पे अमल किया और कहा कि जो आदमी जाहिलियत की ये पुकार पुकारता है,
अदबियत का ये नारा देता है उससे कहो कि तू अपने बाप की शर्मगाह चूस। अल्लामा अलबाई ने इन दोनों रवायतों को सही करार दिया है और मुख्तलिफ मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों में इसको नकल फरमाया। दूसरी मिसाल हजरत मिकदार इब्ने अश्वद रदी अल्लाह तआला ने देखा कि एक आदमी आया और हजरत उस्मान की तारीफ करने लगा। आज हम लोग देखते हैं ना कि जिससे कोई मतलब होता है उसके अंदर चाहे जितनी बुराई हो कहते साहब आप तो माशाल्लाह सुभानअल्लाह ऐसे हैं वैसे हैं, तारीफों के पुल बांध देता है। इसमें मुझे एक वाक़ याद आया कि एक बादशाह ने एक मरतबा दस्तरखान पे बैठ के इत्तेफाक की बात के बैगन आ गया। वो बैगन खाते खाते कहा यार बैगन तो बहुत अच्छी चीज़ है, तो उसका एक मुसाहिब बैठा हुआ था कह लगा हाँ हुजूर ये तो वही फल है जो जन्नत से आया था और अतिब्बा ने इसके बहुत सारी फजीलतें लिखी है और इसको खाने से ये फायदे ये फायदे ये फायदे। कहा अच्छा इतने फायदे हैं? कहा हाँ हुजूर। दूसरे दिन बैगन आया तो बादशाह ने कहा तो बड़ा खराब है। कहा हाँ हुजूर ये तो जहन्नमी फल है जहन्नम से आया है और अतिब्बा ने इसकी इतनी बुराइयां लिखी है कि समझ लीजिए कि जहर का कायम मुकाम है सब में कातिल है। कहा अरे तू तो उस दिन जो है बैगन की इतनी तारीफ कर रहा था और आज इतनी बुराई कर रहा है। कहा हुजूर मैं कोई बैगन का मुसाहिब थोड़ी हूं, मैं तो आपका मुसाहिब। तो आदमी इसी तरह करता है जिसे मतलब होता है उसे जमीन और आसमान के खुलाबे मिला देता है उसकी तारीफ। और यहां पर क्या हुआ हजरत मिकदार रजी अल्लाह तआला ने देखा कि एक आदमी आया और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की तारीफ करने लगा। तो उन्होंने क्या किया जरा मोटे आदमी थे अपने घुटने के बल बैठ गए और मिट्टी उठाई और लगे उसके मुंह पे मार दी। उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हो भाई? कहा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है फी वजूहिल मद्दाहीन तुराब कि जब तारीफें करने वालों को देखो तो उनके मुंह पे खाक डाल दिया करो मिट्टी से मारो उनको। और यही एक नहीं है कई सहाबा ने इस पर अमल किया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी आया और लगा तारीफ करने। उन्होंने उठाई मिट्टी और उसके मुंह की तरफ फेंकने लगे। कह लगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीफें करने वालों के मुंह पे मिट्टी फेंकने का हुक्म दिया है। सहाबे किराम ने इतनी बारीक बीनी से अमल फरमाया। मेरे भाइयों इत्तबाए सुन्नत के दो पहलू, पहला पहलू तो अमली है दूसरा दिफाई है। जाहिर सी बात है कि इतनी मुख्तसर मुद्दत में कोई बात पाए तकमील तक नहीं पहुंचाई जा सकती। साहब कराम रिज़वानुल्लाह तआला बिन मिसाल थे कि नबी कायनात अलैहिस्सलाम के सहाबा ने बेमिसाल इत्तबाए सुन्नत का नमूना पेश किया। इसलिए आप देखिए कि जहां अल्लाह के नबी ने शराब पीते थे कह दिया शराब हराम हो गई, किसी एक ने भी ये नहीं कहा कि क्यों हराम हो गई, सबने मटके फोड़ दिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग भूखे हैं, गधे का गोश्त पक रहा है, हांडियाँ उबल रही है, अल्लाह के नबी ने फरमाया हराम हो गया, सबने उलट दिया। ये मिजाज बन गया इत्तबाए सुन्नत का। और एक एक सहाबी अपने हर मामले में चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी हो, और कोई आदमी अगर नबी के मुकाबले में किसी इंसान को खड़ा करता है तो चाहे जितना बड़ा इंसान हो। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने किसी ने कोई मसला पूछा, आपने उसको मसला बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है, तो उसने कहा लेकिन हजरत अबू बकर और उमर तो ऐसा कहते थे। कहा हाफ वन तुम तरा अलैकुम हिजारतुम मिन अस्समा अकुल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तजीउनी बे अबी बकर व उमर कि मैं तुमसे ये कहता हूँ कि नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और तुम मेरे सामने हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हुमा को ले आते हो। तो मतलब ये था कि शख्सियत चाहे जितनी बड़ी हो, और ये पैगाम सारे अइम्मा ने चाहे वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हो चाहे वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह हो चाहे वो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हो चाहे वो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह हो, सारे अइम्मा ने अपने मानने वालों को ये पैगाम दिया कि नबी के बाद किसी को कलाम करने की गुंजाइश नहीं।
अगर नबी की हदीस आ गई तो चाहे जितना बड़ा मुज्तहिद हो, चाहे जितना बड़ा फकीह हो, उसकी बात खत्म हो जाती। हज़रत गिरामी, हर तरह की कामयाबी इत्तबाए सुन्नत में, हर तरह की फलाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ जाने में है। इसलिए और ख़ास तौर से आज के दौर में जबकि बिदअतें परवान चढ़ रही हैं, मासीयतें फरोग पा रही हैं, और सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि लोग अल्लाह की किताब को छोड़ के मुसन्नात के पीछे पड़ जाएंगे। सवाल ये किया गया कि मुसन्नात क्या है? कहा अल्लाह की किताब के सिवा लिखी गई दूसरी किताबों को लोग पढ़ने लगेंगे और अल्लाह की किताब को लोग छोड़ देंगे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें जो किताब की तफसीर हैं उससे लोग बेगाना हो जाएंगे। आज देखिए कि लोग तरह तरह की किताबें पढ़ते हैं, तरह तरह के मसलक उन्होंने बना रखे हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इत्तबा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं, उनकी जो पैरवी है, उसका मामला ढीला और कमज़ोर पड़ता जा रहा है। इसीलिए उम्मत में तरह तरह के इख्तलाफात हैं, उम्मत में बगावतें हैं, और हर तरफ फितने ही फितने हर दिन जागते जा रहे हैं, और उम्मत मुस्लिमा कमज़ोर होती जा रही है। मेरे भाइयों, उम्मत मुस्लिमा की फलाह और कामयाबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी में है, कुरान मजीद की इत्तबा और पैरवी में है। आइए ये अहद करें कि हम अल्लाह की किताब कुरान मजीद और नबी कायनात अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारक से अपने आप को जोड़े रहेंगे। अकुल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइर मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन सल्लल्लाहु अला नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु ग़फूरुर रहीम।